कितने परिवार गायब हो गए यहाँ से कोई पता नहीं है। यहाँ तो बहुत इतना ज़्यादा बड़ा नुकसान हो इलाका गया। था। क्या कर सकते हैं, गाय भैंसे आप देख सकते हैं कैसे मरी हुई हैं, जो जिंदा है तो वो भी इस अवस्था में है। यहाँ पे बहुत परिवार थे। एक परिवार भीम सिंह का परिवार था, वो भी पूरा परिवार दबा हुआ है या तो भाग गए हैं। मकान वहाँ पे उनकी